तो हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में। तो फ्रेंड्स, विंटर आ चुकी है और टेम्परेचर कुछ ज़्यादा ही नीचे जा रहा है। तो फ्रेंड्स, ऐसे मौसम में हमारे डॉग को कुछ परेशानी हो सकती है, जिसमें एक मेजर परेशानी होती है, वो है सर्दी और खांसी। इसे हम इंग्लिश में कफ एंड कोल्ड कर सकते हैं। डॉग को सर्दी होती है फ्रेंड्स, और डॉग से बहुत परेशान होते हैं। वो चीखते रहते हैं या फिर ऐसा दिखेगा कि वो कुछ गर्दन से निकालने की कोशिश कर रहे हैं, भी गर्दन कुछ अटक चुका है। फ्रेंड्स, ऐसे टाइम हमें क्या करना चाहिए और हम घर में ही उन्हें इस प्रॉब्लम से कैसे निकाल सकते हैं, ये मैं आज बताने वाला हूँ फ्रेंड्स। और हमें घर में ही उसकी रेमेडी बनाने के लिए किस किस चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, ये भी देखने वाले हैं फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। देखते हैं कौन सी रेमेडी हम कैसे बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, हमारा पहला इंग्रेडिएंट्स रहेगा जिंजर, जिसे हम हिंदी में अदरक बोलते हैं फ्रेंड्स। और ये है फ्रेंड्स काली मिर्च यानी ब्लैक पेपर। और ये है फ्रेंड्स, ये कॉफ़ी नहीं है फ्रेंड्स, इसमें रखा गया है शहद यानी हनी। और चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं हम लोग कैसे इसे तैयार करेंगे। खांसी और सर्दी से तुरंत राहत मिलेगी फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स, प्रिपेयर करते हैं हमारे डॉग का होम रेमेडी कफ एंड कोल्ड के लिए। तो फ्रेंड्स, हमने एक छोटा सा पीस कट कर लिया है जिंजर में से, और अब इसे पील कर लेंगे इस पीलर की सहायता से फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स, इसे पील करके जल्दी से रेडी करते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने इसे पील कर लिया है जिंजर को। अब इसे कद्दूकस करेंगे और इसका रस निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने इसे कद्दूकस कर लिया जिंजर को। अब इसे हम ऐसे लेंगे हाथ में और प्रेस करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, रस निकलेगा। यही ओरिजिनल चीज़ है फ्रेंड्स। डायरेक्ट अगर जिंजर का रस जाता है तो वो ज़्यादा फायदा करता है। और ये फ्रेंड्स, जो हमारे हाथ में है, ये वेस्टेज नहीं है, इसे हम यूज कर सकते हैं, बट ज़्यादा फायदा करता है जिंजर का रस। तो चलिए फ्रेंड्स, रस तो निकल गया। अब हम फ्रेंड्स ब्लैक पेपर का काम बताएंगे आपको, क्या करना है ब्लैक पेपर का। तो फ्रेंड्स, हमें ब्लैक पेपर को क्रश करना होगा, इसलिए हम एक पेपर ले रहे हैं। उसमें 2-4 दाने हम ब्लैक पेपर के लेंगे और इसे क्रश कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, हम इतना जिंजर जूस में अ पिंच ऑफ ब्लैक पेपर डालेंगे। मैं दिखाता हूँ फ्रेंड्स कितना। ये फ्रेंड्स, हमने क्रश कर लिया है इसे, ब्लैक पेपर को एकदम थोड़ा सा फ्रेंड्स। देखिए, एक पिंच ऑफ, हल्का सा हम इसमें मिलाएंगे फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं हमने कितना मिलाया है, एकदम थोड़ा सा फ्रेंड्स। अब फ्रेंड्स, हमने जितना जिंजर जूस निकाला है उससे हम डबल क्वांटिटी में हनी डालेंगे। प्योर हनी फ्रेंड्स, मैंने स्पेशली अपने डॉग्स के लिए मंगाया था। डबल क्वांटिटी ऑफ हनी डाल दिया हमने। तो दिख रहा होगा अलग जिंजर जूस और बीच में हनी। अब इसे मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमने बना लिया अपना रेमेडी, होम रेमेडी फॉर डॉग्स कफ एंड कोल्ड। फ्रेंड्स, हम इससे अपने डॉग के हिसाब से दे सकते हैं। जैसे कि हमारे पास छोटा डॉग है, स्पीच हमारा शेडू, तो उसे फ्रेंड्स हम एक ही चम्मच देंगे 1 टाइम। और हमारे बड़े डॉग जैसे जर्मन शेफर्ड, ग्लोरी, तो उसे फ्रेंड्स हम 1-1 चम्मच 2 टाइम देंगे। और फ्रेंड्स, इससे बहुत आराम होता है डॉग की खांसी में। चलिए फ्रेंड्स, एक डॉग को हम देते हैं। हमने 1 टेबल स्पून ले लिया है। अब इसे अपने जर्मन शेफर्ड डॉग को देंगे। एलिना आ चुकी है, देखिए फ्रेंड्स कैसे खा रहे हैं डॉग हमारे। ये पहले टेस्ट करेंगे और फिर खा लेंगे। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो, हमारे चैनल सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। तो
फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ जल्दी ही।